बंदर चिंपू और कुत्ता शेरू बचपन से सबसे अच्छे दोस्त थे। जंगल में उनकी दोस्ती की मिसाल दी जाती थी। वे साथ खेलते, खाते और हमेशा एक दूसरे की मदद करते। एक दिन चिंपू पेड़ से गिर गया और उसका एक पैर टूट गया। अब वह ऊंचे पेड़ों पर नहीं चढ़ पाता था। धीरे धीरे बाकी जानवर उससे दूर हो गए, लेकिन शेरू ने साथ नहीं छोड़ा। वह हर रोज कहीं से फल लाता और चिंपू को हंसाने की कोशिश करता। फिर एक दिन शेरू शिकारियों के जाल में फंस गया।